हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नमिताज किचन अगेन। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़रूरी हेल्थ टिप शेयर करने जा रही हूँ। मौसम के बदलते ही हम सबको सर्दी, खांसी और गले में दर्द जैसी प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। पर ये प्रॉब्लम काफ़ी लंबे समय तक रहती है, जिससे हमारी सेहत पर बुरा असर पड़ता है और हमारा डेली रूटीन भी डिस्टर्ब होता है। क्योंकि आजकल की बिजी लाइफ में हम हर छोटी से छोटी प्रॉब्लम के लिए मेडिसिन पर डिपेंड रहते हैं, लेकिन पुराने ज़माने में हमारे बड़े बुजुर्ग घरेलू नुस्खों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते थे, बजाय इसके कि हम बाहर से डॉक्टर की दवाइयाँ लें। तो आज मैं आपके साथ ऐसा ही बहुत पुराना, लगभग 50 साल पुराना नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ, जो कि पुरानी से पुरानी सर्दी, खांसी, गले का दर्द, कफ जैसी प्रॉब्लम्स को जड़ से ख़त्म कर देता है। बस आप इसे 2 से 3 दिन लीजिए, देखिए आपकी पुरानी से पुरानी खांसी और कफ भी 3 दिनों में चुटकियों में गायब हो जाएगा। ये उसका बहुत ही असरदार है और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसे आराम से घर पे बना सकते हैं और ये 100% रिजल्ट देता है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो इस दवा को बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट मैंने यूज़ करे हैं मैं आपको बता देती हूँ। इसके लिए मैंने एक पान का पत्ता लिया है। ये देसी पान का पत्ता है, जो कि किसी भी पान की दुकान पर आपको आराम से मिल जाएगा। इसी से हम दवा बनाएंगे। आधा मैंने गुड़ का टुकड़ा ले लिया है। आधी छोटी चम्मच मैंने अजवाइन ले ली है। 4-5 काली मिर्च के दाने, 2 से 3 चुटकी हम काला नमक डालेंगे और 1 चम्मच शहद। तो चलिए दवा बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है और उसमें 1 कप पानी डाल देंगे। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें पान का पत्ता डाल देंगे। मैंने पत्ते को तोड़ करके इसमें डाल दिया है और उसके बाद इसमें हम गुड़ डाल देंगे। गुड़ को मैंने पीस लिया है ताकि ये अच्छे से घुल जाए इसमें। साथ ही इसमें अजवाइन और काली मिर्च भी डाल देंगे। इस पानी को हमने अच्छे से बॉईल कर लेना है, अच्छे से इसको पका लेना है। तब तक हम इस पानी को पकाएंगे जब तक इसकी क्वांटिटी जो है वो आधी रह जाएगी। यानी कि हमने 1 कप पानी डाला है तो इससे आधा ये पानी रह जाएगा। तब तक हमें इसे पकाना है। तो हम इसको मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं। इसको एक बार अच्छे से चला लेते हैं ताकि गुड़ और सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये दवा सर्दी और खांसी में बहुत ही ज़्यादा आराम देती है, ख़ास करके खांसी और गले के दर्द में। ये काफ़ी पुराना, लगभग 50 साल पुराना नुस्खा है जो मेरी मदर इन लॉ ने मुझे बताया है और वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो हमारे घर में जब भी किसी को खांसी होती है या गले में दर्द होता है तो वो यही दवा बनाती हैं और यकीन मानिए ये बहुत ही असरकारक दवा है। इसको आप 3 से 4 दिन तक अगर लेते हैं तो खांसी में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है और पुरानी से पुरानी खांसी भी जो है वो जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो ये देखिए पानी बॉयल हो गया है और धीरे धीरे ये रिड्यूस होता जाएगा और जब ये आधा रह जाएगा तब तक हमें इसे पका लेना है। तो अब ये देखिए ये रिड्यूस होकर बिल्कुल आधा रह गया है। मतलब 1 कप हमने पानी डाला था तो ये रिड्यूस होकर आधा कप रह गया है। तो ये दवा हमारी बन करके तैयार हो गई है। अब हम इसको बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। गैस को ऑफ कर रही हूँ और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। उसके बाद हम इसको छान लेंगे। तो अब ये दवाई जो है ये बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब हम इसको छान लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे और 1 चम्मच इसमें शहद डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शहद हमने ठंडा होने के बाद ही डालना है, क्योंकि पका हुआ शहद जो है वो पीना ठीक नहीं रहता है गले के लिए। तो इसको हम ठंडा होने के बाद काला नमक और शहद मिक्स कर लेंगे। और तो अब ये दवा जो है ये लेने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसको आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम। छोटे बच्चे इसको 1 चम्मच ले सकते हैं और जो एडल्ट्स हैं वो इसको 1.5 से 2 चम्मच दिन में 3 बार ले सकते हैं। हाँ फ्रेंड्स, आपने किस तरह से बिल्कुल सिंपल इंग्रेडिएंट्स से और घर में अवेलेबल चीज़ों से हम इस नुस्खे को बना सकते हैं और अपने आप को सेहतमंद रख सकते हैं। क्योंकि सर्दी और खांसी ज़्यादा देर तक रहना सेहत के लिए ठीक नहीं रहता है। इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। जैसे कि जो बच्चे खांसी नहीं कर सकते हैं या जिन्हें कफ बाहर नहीं निकालना आता है, इस दवाई को लेने के बाद उनका कफ जो है वो टॉयलेट और बाथरूम के जरिए बाहर निकल जाता है। इससे उनको सांस लेने में भी प्रॉब्लम नहीं होती है और उनकी खांसी बहुत ही जल्दी दूर हो जाती है। आई होप आपको आज का मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकॉन पे क्लिक ज़रूर करिएगा जिससे मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
मैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।